हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सारे दोस्तों। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। आज की वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि स्पॉटिफाई से दोस्तों कोई भी आप लोग सॉन्ग सेलेक्ट करते हैं और आप रिंग टोन आप सेट करना चाहते हैं अपनी सिम के ऊपर, तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहना है कि किस तरीके से दोस्तों ट्यून लगा सकते हैं अपने स्पॉटिफाई से। कोई भी सॉन्ग दोस्तों आपका पसंद का है कि भाई मैं इस सॉन्ग का जो है वो दोस्तों मैं लगाना चाहता हूँ ट्यून, तो वो कैसे लगेगा इस वीडियो को एंड तक देखना है। सबसे पहले तो दोस्तों आपने जस्ट करना क्या है, स्पॉटिफाई पर दोस्तों आपने अकाउंट तो बना लिया होगा। अब यहाँ पर जैसे दोस्तों आप लोग इसको ओपन करोगे, अब यहाँ से दोस्तों जो भी आपका फेवरेट दोस्तों सॉन्ग है उस सॉन्ग को दोस्तों आपने यहाँ पर जो वो ओपन करना है। मान लो दोस्तों यहाँ पर मेरे पास ये सॉन्ग मेरा फेवरेट है और मैंने दोस्तों इस सॉन्ग को क्लिक कर लिया। अब यहाँ पर दोस्तों आपको करना क्या है कि 3 डॉट ऊपर मिलेंगे, आप इस पर भी क्लिक कर सकते हो और इस जगह पर आपको शेयर का ऑप्शन मिलेगा। अगर मान लो आप इस पर क्लिक नहीं करते, नीचे आपको शेयर का ऑप्शन मिलता है, तो आप इस पर भी क्लिक कर सकते हो। और इस पर क्लिक नहीं करना, लेकिन आपको दोस्तों ऊपर ही क्लिक करना है 3 डॉट पे और नीचे दोस्तों आपको शेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करोगे, अब यहाँ पर दोस्तों आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे, लेकिन इस जगह पर आपको एसएमएस का एक ऑप्शन भी मिलेगा, ये वाला देख सकते हो। आपने इस वाले पे क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप इस पे क्लिक कर दोगे, अब इसी जगह पर दोस्तों आपको करना जस्ट इतना ही है कि यहाँ से आपको कुछ भी यहाँ पर जो वो सिलेक्ट नहीं करना है, बैक आ जाना है। ठीक है, गूगल पर चले जाना है। यहाँ पर दोस्तों आपको सर्च करना है, जो आपके मोबाइल की सिम है आपने उसको सर्च करना है। ठीक है, अब यहाँ पर दोस्तों देखोगे कि जियो की आपके पास अगर सिम है तो आपने सर्च करना है जियो ट्यून सेट कोड। अगर आपके पास पाकिस्तानी कोई सिम है, जैज़ है, जोंग है, तो आप उसको भी सर्च कर सकते हो। अगर आपके पास इंडियंस हैं तो आपने वो सर्च कर लेना है। मान लो दोस्तों मेरे पास ये जियो की सिम है, मैं इसका कोड यहाँ पर हमें मिल रहा है, हम इसको कॉपी कर लेंगे यहाँ से। ठीक है, बैक आ जाना है और फ़ोन डायलर में हमें चले जाना है और इस जगह पर दोस्तों हमें करना क्या है कि इस पर क्लिक करके हमें इसको इंटर करना है, इस कोड को, और यहाँ से क्रिएट ए न्यू कॉन्टैक्ट पे क्लिक करना है और इस जगह पर हमें कोई भी अपना जीमेल सेलेक्ट करके यहाँ से हमें इसको सेव कर लेना है। मान लो जियो का है तो जियो हम लोग सेव कर देते हैं लिख के नाम। कर लिया है। अब हमें करना क्या है, इस जगह पर हमें अब करना क्या है कि हम दोबारा से चले जाते हैं स्पॉटिफाई ऐप के ऊपर और यहाँ पर हम एसएमएस पे दोबारा से क्लिक करते हैं और यहाँ पर अब हमें सर्च करना है जियो। ठीक है, जैसे जियो सर्च करेंगे हमारे पास आ चुका है। अब हमें इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर हमें इसको नीचे ओके का ऑप्शन है, तो हमें इस पर क्लिक करके इसको नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट कर देंगे, अब हमारे पास ये पेज आ जाएगा। अब हमें करना क्या है कि जो हमारे पास ये कुछ लिखा नज़र आ रहा था, हमें इसको सारे को कट कर देना है। कट कर दिया। अब हमें करना क्या है कि जो भी हमारे पास हमें जो सॉन्ग प्लस मतलब पसंद है वो हमें यहाँ पर नाम लिखना है। समझ रहे मेरी बात को। अब यहाँ पर दोस्तों आपको जस्ट इतना करना है, मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आपको पहले सिम सेलेक्ट करनी है कि आपकी सिम कौन सी है। तो मेरे पास ये सिम है, तो मैं इनमें से कोई भी सिम यहाँ पर सेलेक्ट करूँगा। उसके बाद आपको यहाँ पर लिखना क्या है मैं आपको बता देता हूँ, थोड़ा सा आपको यहाँ पर गौर करना है। तो यहाँ पर दोस्तों मान लो आपको कोई भी मतलब यहाँ पर मेरी, ठीक है, तेरी मेरी सॉन्ग, आपको ये टाइटल लिख देना है कोई भी। ठीक है, यहाँ पर मैंने ये टाइटल लिख दिया तेरी मेरी सॉन्ग। अब यहाँ पर दोस्तों आपको जस्ट इतना करना है कि आपको इनको सेंड कर देना है। ठीक है, जैसे आप लोग सेंड कर दोगे ये मैसेज आपका चला जाएगा उनके पास। मेरे पास पाकिस्तानी सिम है जिसकी वजह से नहीं जा रहा है, तो आपके पास अगर कोई भी जियो की सिम है तो आपने इस तरह से सेंड कर देना है। उसके बाद आपके पास मैसेज आएगा कि भाई आप इनमें से कौन सा सॉन्ग अप्लाई करना चाहते हो, तो वहाँ पर आपको नंबर भी दिए जाते हैं। ठीक है, तो अगर आपको पहला सॉन्ग प्लस होगा तो जाहिर बात है आपको एक मिला के आपको सेंड कर देना है, वो सॉन्ग आपकी सिम के ऊपर अप्लाई हो जाएगा। ये तरीका है जिससे आप लोग ईजिली लगा पाओगे। ओके, ये कंपनी का होता है, कंपनी खुद आपकी सिम के ऊपर लगा देगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।